Very good morning class, welcome back. We have done the basic accounting terms part. We have done total 40 definitions. I hope you are crystal clear about the definitions. Okay, if you still have some problems, you can ask me. Okay, write the questions in the comment section and I will surely reply you. Okay, let us start with the next topic, that is introduction of accounting. Okay, now we need to learn. We have done the terms of accounting. Okay, now we will learn what is accounting. Accounting kya hoti hai, uske characteristics kya hote hain, kyun karte hain accounting, why we do accounting, who are the users of accounts, what are financial statements. Okay, these all things we are going to do in this chapter. Okay, who are the users, What are the systems of accounting? कितने system होते हैं accounting के? Objectives क्या होते हैं? किस लिए करते हैं accounting? Okay? What are the functions of accounting? Okay? We are going to read all this. ये सब पढ़ने वाले हैं हम लोग इस chapter के अंदर. Okay? This is again a theory chapter. So let's discuss this. Okay? So what is accounting? I told you what is accountancy. Today we will be doing what is accounting. Accounting kya hota hai? It is a systematic process of identifying, measuring, recording, classifying, summarizing, interpreting and communicating financial information. It is a systematic process. And process kisi bhi cheez ye hai kya hai? Ek process hai. तो प्रोसेस जो होता है हमेशा सीक्वेंस में होता है, स्टेप बाय स्टेप. प्रोसेस इज ऑलवेज स्टेप बाय स्टेप. यू कांट मिस अ स्टेप एंड यू कैन गो टू द अदर स्टेप. नो, फर्स्ट यू हैव टू डू द फर्स्ट स्टेप, देन सेकंड, देन थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवंथ, एट्थ, लाइक दिस. सो इट इज अ प्रोसेस. सो प्रोसेस नीड्स टू बी डन इन स्टेप. सो वॉट इज द फर्स्ट स्टेप? फर्स्ट वी नीड टू आइडेंटिफाई. ओके, देन वी नीड टू मेजर, देन वी नीड टू रिकॉर्ड, देन क्लासीफाई, समराइज, interpret and then communicate. Okay, you can't record first and then identify later on. No, you can't measure first and then classify. You can't classify first and then record. No, it is a process. So it will be in a stepwise manner. Jo pehle hoga wo hi first rahega, uske baad second step aayega, uske baad third. Okay, so it is a systematic process. So let us now let us discuss the characteristics of accounting. Okay, characteristics always comes from the definition. Definition से ही characteristics बनती है. So we first characteristics is identification of financial transaction and events. Identification of financial transaction and events. What does this mean? This means that accounting only records those transaction which can be measured in terms of money. अकाउंटिंग सिर्फ उन्हीं चीज़ों को रिकॉर्ड करता है, उन्हीं चीज़ों का रिकॉर्ड रखता है. अकाउंट्स में हम लोग उन्हीं चीज़ों का रिकॉर्ड रखते हैं. दोज कैन बी मेजर्ड इन टर्म्स ऑफ मनी. जिसको हम लोग मनी के टर्म्स में मेजर कर सकते हैं, सिर्फ उन्हीं चीज़ों की रिकॉर्डिंग होगी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू आइडेंटिफाई विच ट्रांजेक्शन्स आर इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन्स और विच ट्रांजेक्शन्स आर पार्ट ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी. ऐसे कौन से ट्रांजेक्शन है, आपको सबसे पहले वी नीड टू आइडेंटिफाई, अपने को पहचानना पड़ेगा कि कौन से ट्रांजेक्शन्स ऐसे हैं जो इकोनॉमिक हैं और कौन से ट्रांजेक्शन्स ऐसे हैं जो नॉन इकोनॉमिक हैं. सो वी विल ओनली रिकॉर्ड ट्रांजेक्शन विच आर इकोनॉमिक विच कैन बी मेजर्ड इन टर्म्स ऑफ मनी. सो एग्जाम्पल, सेल ऑफ गुड्स वर्थ रुपीज 1000. तो वी कैन मेजर द ट्रांजेक्शन. सेल ऑफ गुड्स इज अ ट्रांजेक्शन एंड वी कैन मेजर इट इन टर्म्स ऑफ मनी. मनी के टर्म्स में भी मेजर कर सकते हैं. बट लिसन, द वर्क डन बाय मदर एट होम दैट इज नॉट एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, दैट इज अ नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. यू कैन नॉट मेजर द वर्क डन बाय मदर एट होम. सो इट इज अ नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. और ऐसी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज का वी कैन नॉट डू रिकॉर्डिंग. ऐसी चीज़ों की रिकॉर्डिंग हम लोग नहीं करते हैं अकाउंट्स में. अंडरस्टूड? सो दिस वॉज द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स, आइडेंटिफाइंग ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन एंड इवेंट्स. सेकेंड इज मेजरिंग द आइडेंटिफाइड ट्रांजेक्शन. नाउ वी हैव आइडेंटिफाइड, फर्स्ट वॉज आइडेंटिफिकेशन, नाउ वी हैव आइडेंटिफाइड विच इज इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन, विच इज इकोनॉमिक एक्टिविटी. नाउ वी नीड टू मेजर इट इन टर्म्स ऑफ मनी. अब उसको क्या करना पड़ेगा, मनी के टर्म्स में मेजर करना पड़ेगा. एक कॉमन
कॉमन यूनिट तो होनी चाहिए ना, किसी भी हर ट्रांजेक्शन को हम लोग रिकॉर्ड करेंगे तो उसकी एक कॉमन यूनिट तो होनी चाहिए ना। तो अपने इंडिया में कॉमन यूनिट क्या है? रुपीज़। हर चीज़ को अपन किस में मेजर करते हैं? रुपीज़ में मेजर करते हैं। तो रुपीज़ इज़ मनी, ओके। तो हर चीज़ को मेजर करने की कॉमन यूनिट होती है, उससे अब इंडिया में इट इज़ रुपीज़, ओके। सो वी विल मेजर द आइडेंटिफाइड ट्रांजेक्शन इन टर्म्स ऑफ रुपीज़, ओके। क्योंकि रिकॉर्डिंग सिर्फ किसकी होगी? अगर वो रुपीज़ में मेजर कर सकते हैं तो ही अपन उसको रिकॉर्ड करेंगे। अगर वो मेजर नहीं हो सकता है देन वी विल नॉट रिकॉर्ड, ओके। इफ़ इट इज़ एन इकोनॉमिक, सबसे पहले अपन आइडेंटिफाई करेंगे। इफ़ इट इज़ इकोनॉमिक एक्टिविटी, ओके, देन गुड। बट इट शुड ऑल्सो बी एबल टू मेजर इन टर्म्स ऑफ मनी, उसको मनी टर्म्स में मेजर भी होना चाहिए। ऐसा भी हो सकता है कि वो इकोनॉमिक एक्टिविटी तो है बट उसको अपन मनी टर्म्स में मेजर नहीं कर सकते, देन वी विल नॉट रिकॉर्ड इट, ओके। अंडरस्टूड दिस? थर्ड इज रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग इज द प्रोसेस ऑफ एंटरिंग बिजनेस ट्रांजेक्शन इन फाइनेंशियल कैरेक्टर ऑफ फाइनेंशियल कैरेक्टर इन बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री। अब क्या करना है? नाउ द थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स इज रिकॉर्डिंग। सो वॉट इज रिकॉर्डिंग? इट इज़ अ प्रोसेस। विच प्रोसेस? ऑफ एंटरिंग बिजनेस ट्रांजेक्शन। एंटर करने हैं बिजनेस ट्रांजेक्शन की, सबको लिखना है, सारे रिकॉर्ड मेंटेन करने हैं, लिखना है जितने भी बिजनेस ट्रांजेक्शन हैं और जो फाइनेंशियल नेचर के हैं, उनको अपन बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे। सबसे पहले कौन सी बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे? जर्नल में। किस में रिकॉर्ड करेंगे? सबसे पहले जिसमें अपन रिकॉर्डिंग करते हैं, जहां अपन ट्रांजेक्शन लिखते हैं, उसको हम लोग कहते हैं जर्नल। क्या कहते हैं? जर्नल। हाउ जर्नल इज प्रिपेयर्ड, हाउ टू प्रिपेयर जर्नल, उसमें क्या क्या ट्रांजेक्शन आएंगे, कैसे लिखते हैं, सब कुछ अपन सीखेंगे बाद में। बट अभी के लिए सिर्फ सबसे पहले जिसके अंदर लिखते हैं उसे क्या कहते हैं? जर्नल, ओके। देन इट इज़ फर्दर डिवाइडेड इंटू सब्सिडरी बुक्स। जर्नल में रिकॉर्ड करने के बाद दूसरी बुक्स में भी रिकॉर्ड करते हैं, वो कहलाती है हमारी परचेज बुक, सेल्स बुक, कैश बुक, एट्सेट्रा। बहुत सारी बुक्स और भी होती है, सिर्फ जर्नल में ही नहीं रिकॉर्ड करते हैं, इनको अलग अलग बुक्स में वापस और भी रिकॉर्डिंग होती है, उनको बोलते हैं सब्सिडरी बुक्स, और जर्नल को बोलते हैं ओरिजिनल बुक, ओरिजिनल एंट्री बुक, ओके। ये सब बुक्स क्या होती है, कैसे प्रिपेयर करते हैं, सब बाद में सीखेंगे। अभी के लिए बस इतना समझना है कि रिकॉर्डिंग सबसे पहले कहाँ होती है? जर्नल में होती है, और उसके बाद किस में होती है? सब्सिडरी बुक्स में होती है, ओके। देन नेक्स्ट, नाउ वी हैड आइडेंटिफाइड, वी हैड मेजर्ड, वी हैड रिकॉर्डेड, वी हैव रिकॉर्डेड, नाउ वी विल, व्हाट वी विल डू, वी विल क्लासीफाई। सो वॉट इज क्लासीफाइंग? क्लासीफाइंग इज द प्रोसेस ऑफ ग्रुपिंग ट्रांजेक्शन और एंट्रीज ऑफ वन नेचर एट वन प्लेस। जो ट्रांजेक्शन्स और जो एंट्रीज एक जैसी है, एक नेचर की है, उनको एक प्लेस में लिख देंगे। देखो ये सारी चीज़ें मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में शॉर्ट में एक्सप्लेन करी है, बट थोड़ा सा अभी डिटेलिंग में जा रहे हैं, ठीक है ना, ओके। तो एक तरह का प्रोसेस, ये कैसा? इट इज़ अ प्रोसेस ऑफ ग्रुपिंग ट्रांजेक्शन्स और एंट्रीज ऑफ वन नेचर। एक नेचर के जितने भी ट्रांजेक्शन्स होते हैं, जैसे सेल्स के जितने भी ट्रांजेक्शन हैं वो सब क्या हैं? एक नेचर के हैं कि वो सेल्स हैं, ठीक है। परचेज के जितने भी ट्रांजेक्शन हैं वो एक नेचर के कि हमने खरीदे हैं, ठीक है। वैसे ही इन सब ट्रांजेक्शन्स को अलग अलग जगह रिकॉर्ड करना पड़ता है। जर्नल में व्हाट वी डू, जर्नल में वी रिकॉर्ड ऑल द ट्रांजेक्शन, जितने भी ट्रांजेक्शन हैं सारे रिकॉर्ड कर देते हैं जर्नल में। अब अपना नंबर क्या आ रहा है? अब सारे रिकॉर्ड कर लिए, अब जो एक जैसे ट्रांजेक्शन है उनको एक हेड में लिख देंगे, जो दूसरे नेचर के ट्रांजेक्शन उनको दूसरे हेड में। लाइकवाइज ऑल द ट्रांजेक्शन विच आर ऑफ सेम नेचर आर क्लासिफाइड अंडर डिफरेंट हेड्स, ओके। दिस द क्लासिफिकेशन, किसके, जिस बुक में क्लासिफाई करेंगे हम लोग, दैट बुक इज कॉल्ड लेजर। जिसमें हम लोग अलग अलग हेड में लिखेंगे उसको बोलते हैं लेजर। लेजर कैसे प्रिपेयर करते हैं, क्या करना होता है उसके अंदर, ये सब बाद में। अभी के लिए सिर्फ we need to understand that recording is done in journal and classification is done in ledger, okay. Then we need to summarize. अब इतने सारे transactions होते हैं कि suppose you have a very very big firm, आपका बहुत बड़ा business है, ठीक है, तो एक दिन में आपकी बहुत सारी sales होएगी, बहुत सारी purchases होएगी, one day के अंदर बहुत सारे cash transactions होंगे, okay, salary के transactions होंगे, बहुत बहुत सारे transactions होंगे।
तो अब इनको क्या करना पड़ेगा, समराइज भी तो करना पड़ेगा, छोटे फॉर्म में भी तो लाना पड़ेगा ना, नहीं तो आप कब तक एक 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 चीज़ को, इतनी सारी आपकी बुक्स बन जाएगी, आप कब तक एक एक चीज़ को पढ़ते रहोगे, ठीक है। तो अब उसको अगर आपको समझना है, ठीक है, समझना है कि क्या हुआ है पूरे बिजनेस में, पूरे ईयर में, व्हाट हैज़ हैपेंड, व्हाट हैज़ नॉट हैपेंड, यू नीड टू अंडरस्टैंड द ट्रांजेक्शन दैट हैड हैपेंड ड्यूरिंग द ईयर। सो फर्स्ट यू नीड टू समराइज देम, उनको छोटे फॉर्म में लाना पड़ेगा, तभी तो आप समझ पाओगे ना। फॉर एग्जाम्पल, आपको मैं बहुत सारे पूरी बुक दी हुई है, ठीक है, वो आपको बेटर समझ में आएगी, या जो शॉर्ट में नोट्स होंगे वो आपको ज़्यादा समझ में आएंगे, नोट्स होंगे, ग्राफिकल प्रेजेंटेशंस होगी, वो आपको ज़्यादा समझ में आएगी ना। तो इसी तरह से हम लोग क्या करते हैं, हमारे जितने भी फुल ईयर के ट्रांजेक्शन, द ट्रांजेक्शन विच आर रिकॉर्डेड इन द फुल ईयर, वॉट वी डू, वी जस्ट समराइज देम, वी मेक देम शॉर्ट, ओके। सो समराइजिंग इज द प्रोसेस प्रेजेंटिंग द डेटा इन अ मैनर विच इज़ अंडरस्टैंडेबल और यूजफुल फॉर इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल यूजर्स, जो इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों यूजर्स के लिए, ठीक है, समझ में आए, ऐसे में आपको उनको प्रेजेंट करना है पूरा डेटा अपना, ठीक है। कौन इंटरनल यूजर्स होते हैं, कौन एक्सटर्नल यूजर्स होते हैं, वी विल लर्न ड्यूरिंग दिस चैप्टर। सो दिस प्रोसेस लीड्स टू प्रिपरेशन ऑफ फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। इस प्रोसेस में हम लोग क्या करेंगे, तीन तरह के स्टेटमेंट्स बनाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल मेक ट्रायल बैलेंस, देन वी विल मेक ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, एंड देन वी विल मेक बैलेंस शीट। फर्स्ट वी विल मेक ट्रायल बैलेंस, देन वी विल मेक ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, एंड थर्ड वी विल मेक बैलेंस शीट। नए नए नेम्स लग रहे हैं आपको, ये सब क्या होता है, क्या नहीं होता है, सब पढ़ने वाले, पूरा 11th में यही चीज़ें हैं हमारी, ठीक है। तो अभी के लिए बस ये समझना है कि ये बनाना है, कैसे बनाना है, क्या होता है इसके अंदर, दैट वी विल रीड ईच एंड एवरीथिंग, ठीक है। सो व्हाट थ्री अकाउंट्स विल प्रिपेयर, विल प्रिपेयर थ्री स्टेटमेंट्स। व्हाट थ्री स्टेटमेंट्स, ट्रायल बैलेंस, ट्रेडिंग एंड P&L अकाउंट, एंड थर्ड इज बैलेंस शीट। ऑल टुगेदर थ्री अकाउंट्स, इन तीनों को ऑल टुगेदर हम लोग बोलते हैं फाइनेंशियल अकाउंट्स। इन तीनों को एक साथ क्या बोलते हैं हम लोग, फाइनेंशियल अकाउंट्स, ठीक है। तो समराइजिंग में वी विल प्रिपेयर फाइनेंशियल अकाउंट्स। नेक्स्ट इज एनालिसिस ऑफ द इंटरप्रिटेशन। नाउ वी नीड टू नो ड्यूरिंग द ईयर हाउ मच प्रॉफिट वी हैव अर्न, हाउ मच इज आर एसेट्स, हाउ मच इज आर लाइबिलिटी, वॉट इज आर कैपिटल, हाउ मच वी नीड टू पे टू द आउटसाइडर्स, हाउ मच वी नीड टू रिसीव फ्रॉम द आउटसाइडर्स, इन सब का पता भी तो लगाना होता है, ठीक है। ये सब आपको पता भी तो लगाना है। आप प्रिपेयर किस लिए कर रहे हैं अकाउंट्स, आपके आपको पता लगे कि भाई आपका ड्यूरिंग द ईयर प्रॉफिट कितना हुआ है, व्हाट इज़ योर फाइनेंशियल पोजीशन, आपके पास कितनी एसेट्स है, कितनी लाइबिलिटीज़ है, कितना लोगों से लेना है, कितना लोगों को देना है, ये सब पता लगाने के लिए ही तो हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं, है ना। सो वी नीड टू एनालाइज एंड इंटरप्रिट। अब अपने को क्या करना है, उसका जजमेंट लगाना है। क्या जजमेंट लगाना है, ये जजमेंट लगाना है कि आपका सेल्स कितना हुआ है, पिछले साल से ज़्यादा हुआ है या पिछले साल से कम हुआ है, ओके, ठीक है। यू नीड टू आइडेंटिफाई फ्यूचर में कितना हो सकता है, ये आपको इंटरप्रिट करना है। यू नीड टू इंटरप्रिट दिस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, कि इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट से आपको क्या समझ में आता है, व्हाट इज़ योर प्रॉफिट। आपको निकालना पड़ेगा कि आपका प्रॉफिट कितना है, लास्ट ईयर कितना था, आपको कंपेयर करना पड़ेगा दोनों के बीच में, ओके। एवरीथिंग यू नीड टू डू इन द एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन पार्ट, यू नीड टू डू दिस ताकि आप समझ पाओ कि एक्चुअल में आपके बिजनेस में चल क्या रहा है, ठीक है। नेक्स्ट इज कम्युनिकेटिव, ओके। नेक्स्ट पार्ट इज गिविंग द इंफॉर्मेशन टू द यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट सो दैट दे कैन मेक अप्रोप्रिएट डिसीजन। नाउ वी नीड टू गिव आर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स दैट वी हैव प्रिपेयर्ड टू द यूजर्स। अब यूजर्स कौन हो सकते हैं, आर सप्लायर्स कैन बी यूजर्स, आर बैंकर्स कैन बी यूजर्स, ओके, द इन्वेस्टर्स हु हैड इन्वेस्टेड इन आवर बिजनेस कैन बी यूजर्स, ओके। सो हमें क्या देना है, उनको देना है ये सारे स्टेटमेंट्स, उन तक पहुँचाना है, उनको कम्युनिकेट करना है। क्यों करने हैं, ताकि वो लोग अप्रोप्रिएट डिसीजन ले पाएँ। सर व्हाट इज़ अप्रोप्रिएट डिसीजन, अप्रोप्रिएट डिसीजन मीन्स सपोज वी हैव टेकन लोन फ्रॉम द बैंक, सो वी नीड टू प्रोवाइड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स टू द बैंक सो दैट बैंक कैन टेक डिसीजन दैट द पर्सन विल बी एबल टू पे आर लोन बैक और नॉट। ये बंदा जिसने हमसे लोन लिया है वो वापस दे पाएगा या नहीं दे पाएगा, तो बैंक कैसे पता लगाएगी, बाय सीइंग आर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देख के बैंक पता लगा लेगी कि हम उनको रीपे कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, बिकॉज आर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स विल शो आर प्रॉफिट, ओके, आर एसेट्स, सब कुछ बताएगा हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर सब कुछ होगी चीज़ें, तो बैंक उससे अपना पता लगा लेगी कि ये बंदा पे कर पाएगा या नहीं पे कर पाएगा,
Okay, likewise suppliers, we need to provide it to suppliers also, so that suppliers can come to know that the amount due by us to them will be repaid by us or not. हम लोग अगर supplier से credit में खरीदा है तो supplier को हम लोग repay कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे वो उनको पता तो होना चाहिए ना. अगर हमारी condition नहीं है तो they should come to know, ताकि वो लोग हमको आगे और supply नहीं कर पाएं. तो ये उनका right है that they should receive our financial statement. Okay, we'll further read who are the users, उसमें और आपको clarity आ जाएगी. Okay, this was the seven things, seven characteristics. So what was the first characteristic? First we need to identify, okay, first we need to identify, then we need to record, then we need to measure, then we need to record. उसके बाद करते हैं हम लोग recording, then we classify them. Recording किस में करते हैं? Journal में. Classify किस में करते हैं? Ledger में. समराइज करेंगे. समराइज करते टाइम व्हाट वी नीड टू डू, वी नीड टू प्रिपेयर थ्री टाइप्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, दैट इज ट्रायल बैलेंस, P&L अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट एंड बैलेंस शीट. ऑल टुगेदर दीज आर नोन एज फाइनेंशियल अकाउंट्स. ओके, फाइनल अकाउंट्स ऑल टुगेदर दीज आर नोन एज फाइनल अकाउंट्स. देन वी नीड टू एनालाइज एंड इंटरप्रिट, सो दैट वी कैन नो आर प्रॉफिटेबिलिटी, वी कैन नो आर फाइनेंशियल पोजिशन. ओके, देन वी नीड टू कम्युनिकेट इट टू द यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. Okay, this was the whole process and also the characteristics. Okay, now we need to know, is accounting a science or an art? आपको क्या लगता है, accounting क्या है, science है या art? तो पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि art क्या होता है और science क्या होता है. ठीक है, so first we need to understand what is art, what is science. So art क्या होता है, art क्या होती है, technique. Art is a technique that helps to achieve our objectives. Art is a technique that helps to achieve objectives. ठीक है, और साइंस क्या होती है, साइंस इज अ ऑर्गेनाइज नॉलेज बेस्ड ऑन सम प्रिंसिपल. साइंस क्या होती है, एक ऑर्गेनाइज नॉलेज होती है. ऑर्गेनाइज नॉलेज मतलब लिखी हुई, ठीक है, ट्रायल करी हुई, सही हो रही है, मतलब साइंस क्या होती है, ट्रायल की हुई होती है ना. ऐसे प्रिंसिपल जो सब जगह लगते हैं वही हम उन्हें हम क्या बोलते हैं, साइंस बोलते हैं. ठीक है, तो साइंस क्या है, एक ऑर्गेनाइज नॉलेज है जिसके कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, दैट इज बेस्ड ऑन सम प्रिंसिपल्स. सो आपने पढ़ लिया आर्ट क्या है, आपको समझ में आया साइंस क्या है. सो अकाउंटिंग इज बोथ साइंस एंड आर्ट. अकाउंटिंग दोनों है, अकाउंटिंग साइंस भी है, अकाउंटिंग आर्ट भी है. व्हाई बिकॉज अकाउंटिंग इज एन आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग एंड समराइजिंग ट्रांजेक्शन. अकाउंटिंग एक टेक्निक है, कैसी टेक्निक है, जिससे आप अपने ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करते हैं. जैसे आर्ट एक टेक्निक है, वैसे अकाउंटिंग भी एक टेक्निक है. टेक्निक ऐसी टेक्निक जिससे आप अपने ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करते हो, क्लासिफाई करते हो, समराइज करते हो. ओके, एंड व्हाई अकाउंटिंग इज साइंस, बिकॉज लाइकवाइज साइंस इज एन ऑर्गेनाइज्ड नॉलेज, अकाउंटिंग इज आल्सो एन ऑर्गेनाइज्ड नॉलेज. अकाउंटिंग की भी सारी चीज़ें, सारी बुक्स मिलती है, सब कुछ रिटन नॉलेज है अकाउंटिंग के पास भी. ओके, अकाउंटिंग का भी सब रिटन नॉलेज है, बुक्स अवेलेबल है. ठीक है, उसी को हम लोग बोलते हैं ऑर्गेनाइज नॉलेज. ठीक है, और अकाउंटिंग के भी कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं. अकाउंटिंग ऑल्सो हैव सम बेसिक प्रिंसिपल्स ऑन विच वी हैव टू डू होल प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग. ऐसे ही नहीं कर देते हैं अकाउंटिंग, उसके भी कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, उसके भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं अकाउंटिंग करने के भी, जैसे साइंस के होते हैं. ठीक है, सो अकाउंटिंग इज बोथ आर्ट एंड साइंस. क्या क्या प्रिंसिपल्स होते हैं हम लोग आगे डिस्कस करेंगे. ओके, फॉर टुडे दैट्स इट, बाय.